तो हेलो एवरीवन, आज मेरे पास है अमेज़न का पार्सल जो कि मैंने अमेज़न से मंगाया है ब्रुस्टो के दो प्रोडक्ट्स जिसका मैं आज अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो के एंड तक बने रहना, देखते हैं इसमें क्या है। तो चलिए खोलते हैं। तो ये वाला है A6 का ब्रुस्टो का स्केच बुक। इसमें 116 पेजेस हैं, 58 शीट्स। और ये वाला ब्रुस्टो का ग्रेफाइट पेंसिल सेट ऑफ 12। इसमें 2H से लेकर 10B तक है। अब जाते हैं पेंसिल पे। पेंसिल को फटाफट से अनबॉक्स। 2HB HB से लेकर 10B तक है। तो अब चलिए इसको यूज़ करके देखते हैं कैसा होता है इस एक्सपीरियंस इसका। और ये से पेंसिल के कुछ ग्रेड्स। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अब अगली वीडियो में मिलते हैं। अगर आप चाहते हो ऐसी वीडियो मैं डालता हूँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा ये।